शेवरलेट का स्पार्क गाड़ी है ये। एक्चुअली इसमें देख सकते कैसा इंजन इसका ये मिसिंग कर रहा है, देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा मिसिंग कर रहा है ये आइडल में। देख सकते हो कितना कैसा ये मिसिंग कर रहा है। तो इसलिए पहले इसका मैं इसका करंट चेक करता हूँ। चेक करता हूँ मैं ये 1 नंबर का, ये भी अपना परफेक्ट है। 1 नंबर का भी बराबर काम कर रहा है और 4 नंबर का भी। देख सकते हो बॉडी में मैं दे रहा हूँ जब ये स्पार्किंग मिशन कॉइल का, तभी इसका मिसिंग जो है ना ये बंद हो जा रहा है। देख सकते हो ये बॉडी पे भी दिया हूँ मैंने, यहाँ पे आप देख सकते हो स्पार्क प्लग से हटा के इसको मैंने बॉडी पे कर दिया हो, तो अभी गाड़ी ये मिसिंग नहीं कर रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो अभी देख इस पर स्पार्क प्लग पे लगाते ही ये गाड़ी मिसिंग कर रहा है। चारों का करंट तो बरोबर है, बट 2 नंबर सिलेंडर और 3 नंबर सिलेंडर में अपने को प्रॉब्लम लग रहा है इसका। तो मैं इसका स्पार्क प्लग खोल के चेक करने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पे अपने को प्रॉब्लम लग रहा है। ये बॉडी को मैं दे रहा हूँ इस पर, तो देख सकते हो कैसा गाड़ी का मिसिंग बंद हो जा रहा है। ये आप देख रहे हो ये बॉडी भी जब दे रहा है उसका ये स्पार्किंग, तो ये इसका जो मिसिंग ना बंद हो रहा है। और इस पर स्पार्क प्लग पे लगा रहा हूँ तो ये मिसिंग कर रहा है। और ये वाला जैसा मैं कंपेयर थोड़ा सा बाहर ले रहा हूँ, तो ये देख सकते हैं, तो ये मिसिंग बंद हो जा रहा है। इधर आप देख सकते हो ये एक मिनट, ये देख सकते हो। तो मुझे स्पार्क प्लग में प्रॉब्लम लग रहा है, क्योंकि अपना एक मिशन का जो करंट आ रहा है ना चारों स्पार्क प्लग में, करंट एकदम परफेक्ट है, कोई भी करंट अपने को वीक नहीं लग रहा है। तो अभी मैं इसका स्पार्क प्लग खोल के चेक करने वाला हूँ, जो कि यहाँ पे देख सकते हो किस तरह ये गाड़ी मिसिंग कर रहा है। तो पहले तो मैं इसका स्पार्क प्लग खोल के देखूंगा क्या कंडीशन इसका। अपने को इसका स्पार्क प्लग शॉर्ट लग रहा है। 2 नंबर का मैंने खोला है अभी। हाँ, तो अपने को ये जो प्लग है ना अपने को ठीक ही लग रहा है, ऐसा कुछ प्रॉब्लम दिख रहा है शॉर्ट वगैरह। तो अभी 3 नंबर का खोल के देखता हूँ। ये अपना 3 नंबर का जो मैं अभी निकाला, यहाँ पे देख सकते हो प्रॉब्लम क्या है। एक्चुअली इसका प्लग भी ओके है, यहाँ पे देख सकते हैं क्या है इसका, क्या है ना पॉइंट जो है आपस में टच हो गया, यानी ऑयल वगैरह जलता है ना कुछ भी जाके, ये देख सकते हो। इसके लिए इसका स्पार्किंग नहीं हो पा रहा है, इसके लिए मिसिंग कर रहा है। यहाँ पे देख सकते हो ये एक बेटा देख सकते कैसा ब्लॉक हो चुका है। तो इसमें क्या है ना 3 नंबर सिलेंडर में इसका स्पार्किंग बरोबर नहीं हो रहा है, इसके लिए अपना गाड़ी मिसिंग कर रहा है। तो अभी इस प्लग को पहले मैं इसको क्लीन करके फिट करने वाला हूँ। तो मैं एक प्लग को पहले साफ करके इसे फिटिंग करके देखता हूँ, तो फिर प्लग चेंज करूँगा। तो पहले इसको मैं साफ करूँगा। हाँ, देख सकते हो तुम क्लियर में भी ये क्या है ना इसका पॉइंट आपस में ना इसमें ये ऑयल या कचरा जाके कुछ भी हो ना, मतलब जल के इसका पॉइंट जो है ना ब्लॉक हो गया समझो ये। इसके लिए इसका स्पार्किंग प्रॉपर नहीं हो रहा है। तो अभी मैं इसको क्लीन कर रहा हूँ, जो कि इधर देख सकते हो। क्लीन करके इसको मैं फिटिंग करता हूँ, फिर देखता हूँ मिसिंग कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर प्रॉब्लम देगा तो मैं प्लग चेंज कर दूंगा। इससे लग रहा है मुझे प्लग सही है, चल जाएगा, बट ये पॉइंट
ब्लॉक है, इसके लिए मिसिंग कर रहा है। तो स्पार्किंग नहीं होगा तो मिसिंग करेगा, सिलेंडर काम ही नहीं करेगा। ओके, तो इसे मैं क्लीन करता हूँ अभी। देख सकते हो अभी इसको मैंने प्लग को क्लीन कर लिया पॉइंट इसका पूरा। तो अभी इसको ये मैं फिटिंग करता हूँ, फिर देखता हूँ मिसिंग कर रहा है कि नहीं। प्लग मैंने पूरा इसे क्लीन कर लिया है, जो पॉइंट होता है पूरा इसका। अभी इसको मैं फिटिंग करता हूँ। तो ये हमने इसका प्लग अभी लगा दिया इसका। तो भी गाड़ी स्टार्ट करके चेक करेंगे। जरा गाड़ी स्टार्ट करो भाई, करो स्टार्ट अभी। तो इसमें मुझे और कुछ दिखा नहीं, क्योंकि पहले स्पार्क प्लग ही चेक करना होता है करंट चेक करने के बाद में। देख सकते हैं अपना गाड़ी अभी मिसिंग नहीं कर रहा है, जो कि ये पहले मिसिंग कर रहा था। यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें हमने कुछ एक्स्ट्रा पार्ट कोई डाला नहीं, सिर्फ स्पार्क प्लग को क्लीन करके फिटिंग कर दिया, क्योंकि उसका पॉइंट जो है ना, पॉइंट ब्लॉक हो गया था, इसकी वजह से ये मिसिंग कर रहा था। देख सकते हैं आइडल एकदम परफेक्ट है, पहले काफ़ी ऐसा मिसिंग कर रहा था। तो आपने देखा इसमें सिर्फ प्लग का ही था, जो प्लग हमने क्लीन किया और फिट किया, अभी अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। इधर पे स्टार्ट करो, देख सकते हैं एकदम परफेक्ट है ये, कोई मिसिंग नहीं इसके अंदर। वापस से बंद करो एक बार, स्टार्ट करो। स्टार्टिंग ही बरोबर है, अपना गाड़ी मिसिंग भी नहीं कर रहा है, अभी देख सकते हो। तो इसमें स्पार्क प्लग का सिर्फ प्रॉब्लम था, जो हमने क्लीन किया सिर्फ। ओके।